नमस्कार। यदि आपको सूखी खांसी हो या पुराना अस्थमा हो या बदलते हुए मौसम से खांसियां जब होती है, तो इन सभी प्रकार की खांसियों से अगर आपको बचना है तो आपके लिए सर्वश्रेष्ठ प्राणायाम है उज्जाई प्राणायाम। प्रतिदिन जो व्यक्ति उज्जाई प्राणायाम करता है उसके गले की मांसपेशियां मजबूत होती हैं, गले का संक्रमण दूर होता है, फेफड़े की कैपेसिटी बढ़ती है, फेफड़े प्रबल होता है, मजबूत होता है और फेफड़े के संक्रमण भी दूर हो जाते हैं। उज्जाई प्राणायाम के और भी अनेकों लाभ हैं जो हमारे मन मस्तिष्क को शांति देता है, जो हमारे प्राण शक्ति को प्रबल करता है और जो हमारे रोम रोम को जागृत करता है। इसलिए उज्जाई प्राणायाम अपने आप में बहुत शक्तिशाली प्राणायाम है। हर व्यक्ति को उज्जाई प्राणायाम कम से कम 5 मिनट और उस विधि को करते हुए अपनी क्षमता के अनुसार उसे बढ़ाना चाहिए। जो व्यक्ति अपने जीवन में ऐसा करता है उसके जीवन में खांसी चाहे कैसी भी हो, अस्थमा, दम्मा या जो मौसम बदलता है, ये सब तुरंत खांसी बच्चों को हो जाती है, बड़ों की हो जाती है। तो जो लोग 14 वर्ष से ऊपर के हैं उनको उज्जाई प्राणायाम करना चाहिए। आज उज्जाई प्राणायाम करके मैं दिखाता हूं और प्रतिदिन आप अपने घर पे करेंगे। उज्जाई प्राणायाम करने के लिए कोई परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आप जहां भी हैं, अगर ऑफिस में हैं तो चेयर पे बैठ जाएं, रीढ़ गर्दन सीधी करके बैठ जाएं और उज्जाई प्राणायाम का एक आवर्ती बनाएं और उन आवर्तियों में चाहे वो 8-8 बार का या 11-11 बार का आवर्ती बनाएं, कम से कम 3 आवर्ती करें। और अगर आप घर पे हैं तब आसानी से पद्मासन में, सुखासन में, सिद्धासन में, वज्रासन में, किसी भी आसन में बैठ करके रीढ़ गर्दन सीधी करके आप इस प्राणायाम को आसानी से कर सकते हैं। उज्जाई प्राणायाम किया कैसे जाता है? उज्जाई प्राणायाम करने के लिए जैसे हम सोते समय खराटे भरते हैं, वैसे ही खराटे भरते हुए श्वास को अंदर लेना है। डीप ब्रीदिंग के साथ में श्वास को अंदर लेना है, पूरी गहराई तक श्वास को अंदर लेना है, नाभि तक श्वास जाए। इस विधि से हमें श्वास को अंदर लेना है और फिर खराटे भरते हुए ही श्वास को हम बाहर छोड़ते हैं। फिर वही डीप ब्रीदिंग के साथ लंबे गहरे श्वास बाहर लेना है, बाहर छोड़ना है और अंदर लेना है। नाभि तक श्वास जाए ऐसा हमें प्रयास रखना है। और जब श्वास भरे तब पेट फूले और जब श्वास छोड़े तब पेट को निचोड़ना है, नाभि को निचोड़ना है पीठ की ओर और मूलाधार चक्र में मूल बंद लगाए रखें। मूल बंद, उड्डयन बंद लगाने का प्रयास करेंगे। यह क्रिया आपको धीरे धीरे आसान हो जाएगी। अगर आप इस डीपली सिद्धांत में नहीं जाना चाहते हैं तब आसानी से ही आप जैसे गले में कुछ फंस जाता है तो श्वास लेते हैं, ऐसे करते हैं। इसी विधि से खराटे भरते हुए श्वास को अंदर लेना है, खराटे भरते हुए श्वास को बाहर छोड़ना है। किसी भी विधि को ज्यादा भारी नहीं बनाना है। आसानी से जो काम है उसको शुरू कर दीजिए और उसके विस्तार में धीरे धीरे आप अपने आप समझने लगेंगे और आप उसकी सिद्धियों के पीछे आप धीरे धीरे आगे बढ़ने लगेंगे। आइए शुरू करते हैं। ये प्रतिदिन करना है। जो प्रतिदिन करता है उसका फेफड़े बहुत प्रबल हो जाते हैं, मजबूत हो जाते हैं और उसके फेफड़े संबंधी, गले संबंधी, साइनस वगैरह जो बीमारी होती है, ये सब प्रकार की बीमारियां धीरे धीरे दूर हो जाती हैं। आइए शुरू करते हैं। रेडी, स्टार्ट। आंखें बंद करके खराटे भरते हुए श्वास को अंदर लेना है, खराटे भरते हुए श्वास को बाहर छोड़ना है।
रिलैक्स। दोनों हथेलियों को घुटनों पर रख दें, हथेलियां आकाश की ओर, रीढ़ गर्दन सीधी, ध्यान आज्ञा चक्र पे। और यह एक आवर्ती हुआ। दूसरी आवर्ती के लिए हम तैयार हो जाएंगे। दोनों हथेलियों को चेस्ट पर रखें और फिर श्वास भरें। रिलैक्स। दोनों हथेलियों को घुटनों पे रखें, ध्यान आज्ञा चक्र पे। एक लंबी गहरी श्वास भरें, छोड़ दें, एक और, छोड़ दें। यह धीरे धीरे आपके फेफड़े को प्रबल बनाता है, मजबूत बनाता है। गले की इचिंग हो या गले की मांसपेशियों को मजबूत करता है, गले की इचिंग को दूर करता है। गले में फंसे हुए कफ हो या कोई भी नस नाड़ियां जाम हो, उसको खोलता है, ध्यान रखना है। और अब तीसरा पोज करेंगे कि दोनों हथेलियों को ले जाएं पीठ की ओर और कोहनी आकाश की ओर ले जाएं। फिर इस क्रिया को करते हैं 6 बार। रिलैक्स। दोनों हथेलियां घुटनों पे, हथेलियां आकाश की ओर। एक लंबी गहरी श्वास भरें, छोड़ दें, एक और, छोड़ दें। यह अत्यंत अद्भुत प्राणायाम है। कहते हैं कि श्वास ही तो जीवन है। जब प्राण शक्ति प्रबल होती है तब हमारा अंग अंग प्रबल होता है, हमारा मन प्रबल होता है, हमारा तन प्रबल होता है, हमारा डिसीजन लेने की शक्ति प्रबल होती है। इस बात को समझना है। मैं रियल बताऊं तो मैं स्वयं ही टॉन्सिल की बीमारी से ग्रसित था। मेरे को खांसते खांसते इतनी परेशानी आ जाती थी कि मैं मुंह के बल ऐसे पड़ जाता था, सारी रात खांसता रहता था। और कितनी दवाई कराई, कई बार टॉन्सिल को ऑपरेशन करा के कट भी कराया गया। मेरे पिताजी को टॉन्सिल की बीमारी थी। मेरे पिताजी बहुत परेशान रहते थे। उन्होंने तो कई बार अपने टॉन्सिल को ऑपरेशन कराया, परंतु मैं योग प्राणायाम के माध्यम से मैं इन सारी बीमारियों से निजात पा गया। हांफता था, सांस नहीं लिया जाता था, इतनी परेशानी रहती थी कि लगता था कि जीवन कब अपने आप को कब मार दूं। ऐसी ऐसी भावनाएं, गलत भावनाएं मन में आती थी। परंतु इन प्राणायाम के द्वारा ये सारी बीमारियों से हमें छुटकारा मिल गया और मैं एक स्वस्थ जीवन जीता हूं। इस बात को समझने की आवश्यकता है मेरे भाई बहन। मैं आप सबके लिए ये बता रहा हूं
कि जो हमने अपने जीवन में परिवर्तन किया है, मैं चाहता हूं आप तक भी पहुंचे। इसका हमें कोई लाभ नहीं चाहिए, हमें प्रचार नहीं चाहिए। हम तो चाहते हैं कि जो हमारे ऋषि मुनियों ने, जो हमारे वैद्यों ने हमें दिया है, हम ये घर घर में बांटें। जब हम निरोग हुए हैं ईश्वर की कृपा से, तब आप सब निरोग हो इस सिद्धांत को अपनाकर, इस टिप्स को अपनाकर, तब हमें बहुत खुशी होगी। इसलिए प्रतिदिन उज्जयी प्राणायाम करें। उज्जयी प्राणायाम करने मात्र से आपके अनेकों प्रकार की बीमारियां दूर हो जाती है। कहते हैं कि लंबे गहरे श्वास से और श्वास की तीव्रता से, श्वास का प्रबंधन जब हम करना सीख जाते हैं प्राणायाम के द्वारा, तब हमारा श्वास प्रबल होता है। और यही तो जीवन है। जिसका श्वास उथला होता है, जल्दी जल्दी श्वास लेता है, उसको अपने आप में क्रोध आने लगता है, चिंता, एंजाइटी उसे परेशान करती है। परंतु अगर चिंता, एंजाइटी और क्रोध आपको है, पर तनाव बढ़ रहा है, तब आप कहीं भी रहे 11 बार, 21 बार लंबे गहरे श्वास लें और लंबे गहरे श्वास छोड़ें। आप देखेंगे कि चिंता, एंजाइटी, आपका तनाव, परेशानियां, ये सब दूर हो जाते हैं। सर दर्द दूर हो जाता है। ये हमने प्रैक्टिकल किया है। आप भी करेंगे तो इसका लाभ आपको मिलेगा। इसके बाद मैं इस सूखी खांसी हो, अस्थमा हो, टॉन्सिल की बीमारी हो, साइनस की बीमारी हो, इन सबको एक साथ ठीक करने का एकमात्र उपाय है प्राणायाम। यहां मैं आपको उज्जयी प्राणायाम की बात कर रहा हूं। इसके साथ में अगर प्रतिदिन आप कपालभाति, भस्त्रिका प्राणायाम और अनुलोम विलोम, भ्रामरी, इन 4 प्राणायाम को और जोड़ देते हैं, जिसमें उज्जयी प्राणायाम है। ये पंच प्राण आपको जीवन को बहुत शक्तिशाली बनाएंगे, निरोगी बना देंगे और जीवन में कोई, किसी भी प्रकार की कोई भी बीमारी नहीं रह सकती है, नहीं रह सकती है, नहीं रह सकती है। इसलिए अगर किसी को बार बार खांसी आ रहा है, अस्थमा है, तो आप इसका उपयोग करें। और ज्यादा परेशानी हो तो आप तुरंत कहीं ना कहीं किसी डॉक्टर से इलाज करा सकते हैं। परंतु इलाज कराते हुए भी अगर आप प्राणायाम करते हैं और घरेलू आयुर्वेदिक नुस्खा को अपनाते हैं, तब आपका जीवन, आपका रोग और तीव्रता से ठीक हो जाता है। यह मैं नहीं कहता हूं कि खांसी बहुत तेज है, बहुत परेशानी है, अस्थमा बढ़ा हुआ है और आप केवल प्राणायाम करें। प्राणायाम करें, परंतु तुरंत उसको डाउन करने के लिए, उसे संतुलित करने के लिए कोई भी आप अच्छे डॉक्टर से दवा भी लें और उसके बाद साथ में प्राणायाम करें। आपको अतुलित सफलता प्राप्त होगी। अब मैं आपको 5 सूत्र बताता हूं, जो घरेलू सूत्र है, जिसका प्रयोग हमने किया है अपने जीवन में, अपने बच्चों पर किया है और कई लोगों को हमने ठीक किया है। वह मैं बताने जा रहा हूं कि अगर आपको खांसी है, परेशानी है, खांसी का अस्थमा हो और बार बार खांसी आ रही है, तब आप रात को सोते समय खाना खाने के बाद आप 5 से 7 काली मिर्च ले लें, उसको पीस लें, पाउडर सा बना लें और 1 चम्मच गाय के घी में उसे डालें और उसको गर्म करें। और जब काली मिर्च कुरकुरे सा हो जाए, वह घी पक जाए, तब उसको आप, थोड़ा ठंडा हो जाए तो सहने लायक जब हो, तब उसको आप ले लें। 1 चम्मच घी के साथ में आप उसको लें। अब उसके बाद 1 घंटे, 1.5 घंटे तक कुछ भी पानी नहीं पीना है, न खाना है। आप देखेंगे कि 2 मिनट में ही उसका रिस्पॉन्स आपको मिलेगा कि आपका खांसी में काफी राहत मिल जाता है। दूसरी बात कि आपको खांसी बार बार आ रहा है, तो खांसी जब बार बार आ रही है तो आपको करना चाहिए कि अदरक का रस निकालें और शहद में मिला करके उसे पिएं। 1 चम्मच शहद में अदरक का रस डालें और उसको पिएं, तब वह आपके खांसी में राहत देती है। तीसरी बात कि आपको ज़्यादा खांसी हो, अस्थमा बढ़ा हो, तो आपको भाप लेना चाहिए। 1 चम्मच से 2 चम्मच, 1.5 चम्मच आप अजवाइन डाल लें, पानी में, पतीला में गर्म कर लें और खूब खौल जाए, तब उसको लेकर के आप भाप की तरह कंबल, चादर ओढ़ करके आप उसका भाप लेंगे, तब आपका
खांसी में, अस्थमा में तुरंत राहत मिलता है। इस क्रिया को करेंगे तब आपके फेफड़े की नलियां खुलने लगती है और जकड़ा हुआ कफ बलगम भी बाहर निकलता है। इस क्रिया को करने में आपको कोई भी परेशानी नहीं है। ये घरेलू नुस्खा है और ये करना चाहिए। जिस व्यक्ति को खांसी हो, सूखी खांसी हो, अस्थमा हो या कैसी भी खांसी हो, उसे कभी भी ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए, आइसक्रीम नहीं खाना चाहिए, ठंडे चीजों से बचना चाहिए। और कहते हैं जब कफ बढ़े तो पित्तवर्धक चीज को ग्रहण करना चाहिए। जब पित्तवर्धक चीज लेते हैं, तत्व लेते हैं, तब वह कफ का नाश करता है और कफ को संतुलित करता है। यह आयुर्वेदिक सिद्धांत है। इस सिद्धांत को हमें अपनाना चाहिए। इसके साथ साथ में चौथा मैं आपको बताने जा रहा हूं कि प्रतिदिन सोते समय 1 चम्मच हल्दी डाल करके दूध में उबाल करके, कच्ची हल्दी उबाल लें तो और अच्छा है। अगर आप अपने घर पे हल्दी पीस करके रख लें, क्योंकि बाहर का जो बाजार का हल्दी है उस पर विश्वास न करें, क्योंकि मिक्स बना देते हैं और वह हल्दी काम नहीं करता है। इसलिए घर पे या तो पीस लें या कांची हल्दी को आप कूच करके आप दूध में पकाएं और पका करके 1 गिलास सोते समय दूध पिए। वह आपको बहुत राहत देता है और वह अनेकों प्रकार का लाभ देता है। कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। हल्दी में बहुत गुण है, अनंत औषधीय गुण है हल्दी में। इसलिए हमें हमारे खून को पतला करता है, हमारे डाइजेशन सिस्टम को ठीक करता है, हमारे खांसी को, बलगम को ठीक करता है। वह अनेकों प्रकार से हमें लाभ पहुंचाता है। इसलिए हम सबका परम कर्तव्य है कि हम प्रतिदिन इस क्रिया को करें, इस अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए। और प्रतिदिन स्वच्छ वातावरण में वॉकिंग करना चाहिए, टहलना चाहिए। टहलने से, योग प्राणायाम करने से शरीर स्वस्थ रहता है। और प्राणायाम से आपको मैं बताऊं, एक ही लाभ नहीं मिलता है। प्राणायाम हमारे रोम रोम में जो प्राण है उस प्राण शक्ति को प्रबल करता है, हमारे जीवन को उन्नत बनाता है, स्वस्थ बनाता है, निरोगी बनाता है, शक्तिशाली बनाता है। इस भाव को समझना है। इसलिए सूखी खांसी, अस्थमा के लिए ये मैंने आपको बताया। इसके साथ में हमें प्रतिदिन और भी भस्त्रिका प्राणायाम, कपालभाति प्राणायाम, भ्रामरी प्राणायाम, अनुलोम विलोम प्राणायाम, ये 5 प्राण को उज्जयी प्राणायाम के साथ में जब हम करते हैं तब हमारे शरीर के सभी प्रकार के रोग दूर हो जाते हैं। इसे आप अपने जीवन में अपना लें और 15 से 25-30 मिनट में आसानी से ये हम कर लेते हैं। तब आपको कहीं भी डॉक्टर के दरवाजे पे लाइन नहीं लगाना पड़ेगा, हॉस्पिटल में लाइन नहीं लगाना पड़ेगा। आपके मेहनत की कमाई, जो आज आंकड़ा है कि 30 से 40% पैसा तो हम दवाइयों में खर्च करते हैं, इलाज में खर्च करते हैं। इसलिए उसको अगर बचाना चाहते हैं तो आप प्रतिदिन 10, 15, 20 मिनट, आधा घंटा अपने शरीर को चार्ज करें। जैसे आप अपने लैपटॉप, अपने मोबाइल को चार्ज करते हैं, वैसे अपने शरीर को चार्ज करें। आपका मन चार्ज हो जाएगा और आपका जीवन चार्ज हो जाएगा। और अब मैं दूसरा भस्त्रिका प्राणायाम करने जा रहा हूं, जो आपको, हमको, सबको करना चाहिए। प्रतिदिन करें। आप तो आसानी से करें, आराम से करेंगे, परंतु मैं तीव्रता से करता हूं। ये मेरी अपनी साधना है। आप भी करेंगे तो धीरे धीरे आप भी आगे बढ़ेंगे। तो इसलिए आप आराम से करेंगे। मैं 5 बार करके आपको बताता हूँ, वो आपके लिए, उसके बाद मैं अपने लिए ये करूँगा। मैं प्रतिदिन करता हूँ। प्रतिदिन जैसे दोनों हाथों को मुट्ठी बनाएं और श्वास को जब भरना है तो दोनों हाथ ऊपर, मुट्ठी खुल जाएगी। और जब श्वास छोड़ना है तो दोनों मुट्ठी, दोनों हाथ एक साथ नीचे आएंगी। इस क्रिया को देखें। जैसे श्वास भरते हुए ये आपके लिए मूल बंद लगाए रखने का प्रयास करेंगे। जब भी प्राणायाम करें तब आपकी ऊर्जा अंदर आपको स्टोर होती है, और नहीं तो ऊर्जा शक्ति बिखर जाती है। इसलिए आइए हम शुरू करते हैं भस्त्रिका प्राणायाम।
हम करेंगे। दोनों हाथों को मुट्ठी बनाए, एक लंबी गहरी श्वास भरें, छोड़ दें, एक और छोड़ दें। और अब आप वज्रासन से पद्मासन में बैठ जाएं। लंबी गहरी श्वास भरें, छोड़ दें। पद्मासन लगा लें, सुखासन में बैठ जाए, रीढ़ गर्दन सीधी करके। ग्यारह बार लंबे गहरे श्वास भरें और छोड़ें, जिससे हमारी सांस की जो तीव्रता है वह नॉर्मल हो जाता है। आइए शुरू करते हैं। रेडी स्टार्ट। इसी को और बढ़ा देंगे, तीव्रता में इसको करेंगे। लंबे गहरे श्वास हमने 11 बार 21 बार लिया। रीढ़ गर्दन सीधी, ध्यान आज्ञा चक्र पे। प्राणायाम के बीच में अपनी आंखों को नहीं खोलना चाहिए, अपने मूलबंध को नहीं खोलना चाहिए, जिससे हमारी प्राण शक्ति, प्राण ऊर्जा, हमारी सारी शक्तियां अंदर हमारे शरीर को शक्तिमान बनाती है, रोम रोम को प्रबल बनाती है। एक बार और इस क्रिया को करेंगे।
ग्यारह बार 21 बार डीप ब्रीदिंग करेंगे। लंबे करें श्वास। यह स्वदर्शन शक्ति क्रिया, इसमें स्व का दर्शन होने लगता है और सारी शक्तियां प्रबल हो जाती हैं, जागृत हो जाती हैं। और यह शक्ति क्रिया है, इसी को कहते हैं हीलिंग, इंटर हीलिंग। जो इनर हीलिंग को हम कहते हैं, अपने आप को अंदर से उपचारित कीजिए। यही तो हमारे ऋषि मुनियों ने, योगियों ने, महर्षियों ने, देवी देवताओं ने हमें बताया है कि यह मनुष्य जीवन केवल खाने पीने सोने धन कमाने के लिए नहीं है, यह अद्भुत दिव्य शक्तियों को प्राप्त करने का साधन है। इसलिए आपका जीवन में आपका शरीर आपका साधन है, आपका मन आपका साधन है। इसलिए तन और मन को प्रबल बनाएं, तभी आप दूरी तय कर पाएंगे और अपने आप को जान पाएंगे। यह अद्भुत प्राणायाम, इसके बाद आप 11 बार मैं करके बताता हूँ। अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम में एक ज्ञान मुद्रा में रख लें, बाएं हथेली को, दोनों अंगूठे और फर्स्ट फिंगर को आपस में टच करें, फिर 2 अंगुली को मोड़ दें, एक राइट नोस्ट्रल को दबाएं राइट थंब से और 2 अंगुलियों से लेफ्ट नोस्ट्रल को दबाना है। परंतु हमें शुरू करना है, लेफ्ट नोस्ट्रल को खोल के श्वास को पूरी तरह से डीपली भरना है, नाभि तक भरना है और फिर दाहिने नासिका से श्वास को बाहर छोड़ना है। धीरे धीरे इस क्रिया को करेंगे। यह अनुलोम विलोम। शुरू करें, रेडी, स्टार्ट। रिलैक्स। हमने बाएं नासिका से लंबे गहरे श्वास को अंदर भरा, फिर दाहिने नाक से उस
लंबे गहरे श्वास को पूरी लंबाई और गहराई के साथ में छोड़ा। फिर हम दाहिने नासिका से फिर लंबे गहरे श्वास को भरते हैं, फिर बाएं नासिका से उसी श्वास को बाहर छोड़ते हैं। ध्यान रखें, जब आप श्वास ग्रहण करते हैं उन श्वासों में हर प्रकार की विटामिन, पांचों तत्व, पृथ्वी, आकाश, वायु, अग्नि, जल, सब तत्व हमारे अंदर प्रवेश करते हैं और हमारे शरीर को, रोम रोम को, नस नाड़ियों को प्रबल करते हैं। इसी अनुलोम विलोम को अगर आप होल्ड करके करते हैं तब यही नाड़ी शोधन प्राणायाम में बदल जाता है। एक बार करके बताता हूं। जैसे हम नाड़ी शोधन प्राणायाम के लिए हम करते हैं 2, 8, 4 के रेशियो में करते हैं। 2 यानी हम 1 से 4 तक गिनती करेंगे और उसको डीपली लेंगे। देखिए, फिर हम 16 के आवर्ती में हम होल्ड करते हैं और फिर 8 के आवर्ती में उसको बाहर छोड़ते हैं, फिर छोड़ते हैं, फिर रोक लेंगे, फिर होल्ड करके श्वास को, फिर होल्ड करेंगे, फिर बाहर छोड़ेंगे। यह एक आवर्ती है। आप इसको और कम मात्रा में कर सकते हैं, जितनी आपकी क्षमता है अपनी क्षमता के अनुसार करें। कभी श्वासों से, अपने शरीर से, मन से जोर जबरदस्ती न करें, ये ध्यान रखें। इस क्रिया को हमने किया, इससे हमारा जो 72,000 नस नाड़ियां हैं हमारे शरीर में, वे 72,000 नस नाड़ियों को यह प्राणायाम प्रबल बनाता है। नाड़ी शोधन कहते हैं इसका। नाड़ियों का शोधन होता है, हर छोटी से छोटी ब्लॉकेज को खोलता है और रक्त का प्रवाह, प्राण का प्रवाह को प्रबल बनाता है, क्लियर करता है। इस भाव को समझना है। और हम अब आते हैं 5वां प्राणायाम में, जो भ्रामरी प्राणायाम। दोनों अंगूठों को कान से टच करें, आगे की 2 अंगुलियों को आंख से टच करें, अनामिका अंगुली से नाक को टच करें और फिर लंबे गहरे श्वास भरेंगे। श्वास भर के जैसे भौरे गुनगुनाते हैं, उन गुनगुनाहट के साथ में हम श्वास को बाहर छोड़ते हैं। आइए शुरू करते हैं। 11 बार करेंगे। यह समय कम है तो हम 5 बार करके इसको दिखाते हैं। आप लोग 11 बार करेंगे, 21 बार करेंगे, अच्छा रहेगा। जाइए। रिलैक्स। ध्यान को केंद्रित रखें आज्ञा चक्र पे। आपका रोम रोम जागृत हो चुका है। आपके अंदर की सारी शक्तियां जागृत हो चुकी हैं। आप अनंत शक्तियों के स्वामी हैं। जब तक मनुष्य अपने शक्तियों के बारे में नहीं जानता है तब तक वह अज्ञानता में इधर उधर भटकता है। परंतु जो व्यक्ति योग, प्राणायाम, ध्यान, साधना के द्वारा अध्यात्म विज्ञान के रहस्यों को समझते हुए जो अपने अंदर की शक्तियों को जान लेता है, जो ब्रह्मांडीय शक्तियों को जान लेता है, जो हर सृष्टि विज्ञान को जान लेता है, वह अनंत शक्तियों से संपन्न हो जाता है। आज इतना ही, फिर पुनः आपके साथ अगले एपिसोड में मिलेंगे। यह हमारा भाव यही है कि आपका जीवन उन्नत हो, निरोगी हो, दीर्घायु हो, आप प्रसन्न रहें। प्रसन्नता के
साथ में अपने कार्य को करें, यही हमारा मुख्य उद्देश्य है। नहीं तो कहते हैं किसी को देने से कुछ नहीं होता है। ईश्वर ने हमें अगर स्वास्थ्य दिया है तो हमारे पास सारी संपत्ति है, हमारे पास किसी भी प्रकार की कमी नहीं, क्योंकि पैसा तो आना जाना है। जब स्वास्थ्य ठीक है, विचार उन्नत है, तो पैसा भी उन्नति के साथ में आपकी उन्नति करता है। इसलिए हमारा लक्ष्य है कि आपको स्वस्थ बनाना, समाज को स्वस्थ बनाना। करेंगे योग तो रहेंगे निरोग। हमारा समाज, हमारा परिवार स्वस्थ है तब हमारा राष्ट्र स्वस्थ होगा। हमें अपने राष्ट्र के लिए, समाज के लिए, परिवार के लिए प्रतिदिन योग का, ध्यान का, प्राणायाम का बच्चों में बताना है और करना है, कराना है। यही हम सबका परम कर्तव्य है। नमस्कार, धन्यवाद। जय श्री कृष्ण। ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय।